आज हम बात करेंगे सिक्योर सील टेस्टर वर्सेस वैक्यूम लीक टेस्टर, विच वन इज राइट फॉर योर एप्लीकेशन। आज के टाइम में लीक प्रूफ पैकेजिंग सिर्फ एक ऑप्शन नहीं, एक क्वालिटी स्टैंडर्ड बन चुका है। लेकिन जब लीक डिटेक्शन की बात आती है तो कंफ्यूजन होती है सिक्योर सील टेस्टर और वैक्यूम लीक टेस्टर। इन दोनों में से कौन सी मशीन आपके प्रोडक्ट के लिए सही है? चलिए इस डाउट को क्लियर करते हैं। सिक्योर सील टेस्टर का यूज होता है बोटल्स, स्पेशली कार्बोनेटेड बेवरेजेस बोतल जैसे सोडा, जूस या वाटर बोटल्स के लिए। ये मशीन टेस्ट करती है कि बोतल का कैप या सील इंटरनल प्रेशर को विथस्टैंड कर रहा है या नहीं। टेस्ट का प्रोसेस सिंपल होता है। बोतल को वाटर फिल्ड चैम्बर में प्लेस करके एयर प्रेशर अप्लाई किया जाता है। अगर सील वीक है तो बबल्स निकलते हैं जो क्लियरली लीक को इंडिकेट करते हैं। अगर आपको बोतल के कैप सील की स्ट्रेंथ, लीक रेजिस्टेंस और प्रेशराइज्ड स्टेबिलिटी टेस्ट करनी है तो सिक्योर सील टेस्टर इज परफेक्ट फॉर योर एप्लीकेशन। अब बात करते हैं वैक्यूम लीक टेस्टर की। इसका यूज होता है फ्लेक्सिबल पैकेजिंग के लिए जैसे पाउचेस, ट्रेज, ब्लिस्टर्स, पैक्स एटसेट्रा। यह टेस्ट का मेथड डिफरेंट है। सैंपल को वैक्यूम चैम्बर में रखा जाता है और अंदर का प्रेशर ग्रेजुअली कम किया जाता है। अगर पैकेजिंग लीक प्रूफ नहीं है तो वो या तो फूल जाता है या कोलैप्स हो जाता है। ये आइडियल है जब आपको पैकेजिंग बॉडी या एज सीलिंग का इंटीग्रिटी चेक करना हो विदाउट यूजिंग इंटरनल प्रेशर लाइक इन बोटल्स। तो कौन सा मशीन आपके लिए बेस्ट है? लेट्स ब्रेक इट डाउन। एप्लीकेशन टाइप रिकमेंडेड टेस्टर, पेट बोटल्स विद लिक्विड गैस, सिक्योर सील टेस्टर, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स बोटल्स, सिक्योर सील टेस्टर, फ्लेक्सिबल पाउचेस, वैक्यूम लीक टेस्टर, ब्लिस्टर पैक्स एंड ट्रेज, वैक्यूम लीक टेस्टर। अगर आप लिक्विड फील्ड और कार्बोनेटेड प्लास्टिक बोटल्स टेस्ट कर रहे हैं, स्पेशली जहां इंटरनल प्रेशर का रोल होता है, तो सिक्योर सील टेस्टर इज द वे टू गो। और अगर आप डील कर रहे हैं फ्लेक्सिबल और थर्मोफॉर्म पैकेजिंग के साथ जहां वैक्यूम कंडीशन से लीकेज डिटेक्ट करनी हो, देन वैक्यूम लीक टेस्टर इज योर बेस्ट पार्टनर। ऐसे ही और भी इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं www.pacod.com और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं 8882149230।